दोस्तों, आप जो दरवाज़ों पे नए नए डिज़ाइंस बनवाते हो ना, स्टील के इस तरीके से बनाए जाते हैं, देख लो। तपती हुई गरम रॉड को ना इस तरीके से उसको आकार दे देते हैं। कैसे भी डिज़ाइन बनवा लो, गजब है भाई। देखो क्या मस्त तरीके से डिज़ाइन बना रहा है। तपते हुए लोहे को किसी भी तरीके के आकार में डाल दो भाई, गजब है भाई, गजब काम कर रहा है।